नमस्ते दोस्तों। मैं आपका दोस्त बंदर बाबू हूँ। आइए मैं आपको ले चलता हूँ श्री सवाता नर्सरी में, जहाँ आपको मिलेगा सब कुछ। पौधे, गमले, प्लांटर्स और उर्वरक। चाहिए सुंदर पौधे सजावट के लिए या मजबूत गमले और प्लांटर्स? साथ ही मिट्टी की जान यानी उर्वरक, श्री सवाता नर्सरी में सब कुछ है। यहाँ का स्टाफ भी है बहुत जानकार। आपके गार्डन को खुशहाल बनाएं, वास्तु पौधों से लेकर इंडोर ग्रीनरी तक। हर ज़रूरत पूरी। तो ज़रूर आएं। Sri Swatha Nursery, near Cambridge School, Jalgaon Road, Chhatrapati Sambhajinagar, 9422866514, और कहें बंदर बाबू ने भेजा है।